कि पूरी दुनिया का हर आदमी इस 8वें अजूबे को देखने के लिए आता है कि कोई प्रतिमा ऐसी है जिस प्रतिमा के ऊपर कोई पंछी कभी बैठता नहीं, कोई उसके ऊपर बीट करता नहीं, उसकी छाया जमीन पर पड़ती नहीं। एक प्रतिमा ऐसी जिसका पत्थर काला पड़ता नहीं। ये 4 खूबियां उस जिनबिंब की बड़ी गजब की है। उसके पीछे का एक कारण है विशुद्धि स्थान। उस चामुंडराय ने अपनी विशुद्धि कितनी बढ़ाई होगी, क्या अंतरंग से भावना भाई होगी, हम रहें या ना रहें। उसको भी नहीं पता था कि ये प्रतिमा 1000 साल तक रह लेगी। आज वह प्रतिमा 1100 वर्ष से खड़ी है। अब हमारी आपकी वो जवाबदारी बन पड़ी कि हम उस प्रतिमा की रक्षण करने के लिए लगातार उसकी सेवा शुश्रूषा के लिए अपने उपयोग, अपने धन बल, अपने ज्ञान बल, अपने बाहुबल, अपने और भी विवेक का प्रयोग करके उस तीर्थ क्षेत्र की रक्षा करते हैं। दिगंबर जैन समाज का एक ऐसा अद्वितीय दस्तावेज है गोमटेश्वर बाहुबली जी भगवान, जिनको देख करके आद्य दिगंबरा शब्द जो है अपने आप दुनिया में दिखाई देता है और कोई उस चीज को देख नहीं पाता। लेकिन चामुंडराय की भावना, जब आप कभी जाकर के 73 नंबर का शिलालेख गोमटेश्वर बाहुबली भगवान जी के चरणों का पढ़ेंगे, उसमें उसकी वही भावना थी कि मैं इसको जब देव बन करके देखूंगा तब मुझे और आनंद आएगा। और चामुंडराय ने वो कर दिखाया। एक कारण था पुनर्जन्म पर विश्वास। आप पुनर्जन्म पर विश्वास करते हैं क्या? आप लोग मानते हैं आपका पुनर्जन्म होगा? होगा तो अंतर्मन से पूछ के बताइए कहां पे होगा। आपने कहा है अभी मुझको पुनर्जन्म में विश्वास है, तो एक बार अपने अंतर्मन से पूछिए कि तुमने अपने जीवन के पिछले 30, 40, 50, 60, 70 सालों में जितना पाप किया है और जितना पुण्य किया है, इस पाप पुण्य का लेखा जोखा या तो केवली जानते हैं या आप खुद जानते हैं। आप आंख बंद करके बताइए आपका जन्म कहां पर होगा, कहां बनेंगे? क्या बोल रहे हैं? घाटोल में दोबारा जन्म होगा? दोबारा जन्म घाटोल में होगा, लेकिन गैया बनोगे और फिर अंदर आने नहीं मिलेगा। मैं अभी 2 दिन से देख रहा हूं मंदिर जी में मंदिर के कबूतर रहते हैं। मंदिर का कबूतर एक पुराना प्रवचन है हमारा, अंधा कबूतर। ये मंदिर के कबूतर हैं। ये घूम करके दुनिया में कहीं भी आ जाएं, चले जाएं, लौट करके मंदिर में आते हैं। लेकिन ये जो कबूतर बैठे हैं सामने, ये लौट करके मंदिर आते हैं कि नहीं आते? बताइए। मंदिर आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते महाराज। आपका सम्यक दर्शन बिल्कुल बुढ़िया की वो लाठी के जैसा है कि अगर किसी ने थोड़ा सा भी धक्का मारा, क्षयोपम सम्यक दर्शन की यही सबसे बड़ी खामी है कि किसी ने भी आस्था में थोड़ा भी ठेस पहुंचाया और सबसे पहला एक ही संकल्प है, आज के बाद हम मंदिर न जाएंगे चाहे कुछ हो जाए। सबसे पहला संकल्प क्या है? संसार में कोई भी अनीति हो, कोई भी करे, आपका त्याग सबसे पहले धर्म के प्रति होता है। मैं मंदिर नहीं जाऊंगा, मैं पूजा नहीं करूंगा, मैं अभिषेक नहीं करूंगा, मैं शांति धारा नहीं करूंगा। जबकि आचार्य कहते हैं सबसे पहले अंतरंग में विश्वास रखो, पुनर्जन्म होता है। पापी का भी होता है, पुण्यात्मा का भी होता है, धर्मात्मा का भी होता है, और जो धर्म को पाकर के अपराध करते हैं उनका भी होता है। सबका पुनर्जन्म होता है। अपने आप से पूछो मेरा पुनर्जन्म होगा तो कहाँ होगा? जैसे मैं अपने आप से बोलता हूं, विनम्र सागर, आप जो करते हैं उससे तुम्हारा जन्म कहाँ होगा मुझे पता है। दिखाई देता है मुझे ऊपर का विदेह क्षेत्र,
यहां से उठूंगा वहीं पे जाऊंगा। आपकी आत्मा भी कुछ आवाज लगाती होगी, अंदर से कोई ना कोई आवाज आती होगी। जिन लोगों को पुनर्जन्म पर विश्वास नहीं है, उन्होंने यहां पर कुछ सूत्र लिखे हैं। क्या सूत्र लिखा है देखिएगा। जिनको पुनर्जन्म में विश्वास नहीं है वो लोग कहते हैं, पीत्वा पीत्वा पुनः पीत्वा यावत पतति भूतले, पुनरुत्थाय वै पीत्वा पुनर्जन्म न विद्यते। चार्वाक एक मत है, आज उसका एक भी अनुयायी भारत की वसुंधरा पर दिखाई नहीं देता, लेकिन उसके लिखे गए सूत्र दिखाई देते हैं। सूत्र में चार्वाक ने पुनर्जन्म को ना मानते हुए वह बात कही है, पीत्वा पीत्वा पुनः पीत्वा। क्या करो? पियो। क्या पियो? दूध ना, मदिरा पान के लिए कह रहा है। पीत्वा पीत्वा पुनः पीत्वा, पियो पियो और पियो। कब तक पियो? यावत पतति भूतले, जब तक पीते पीते चकरा करके गिर न जाओ। पैर कभी की शराबी को देखिएगा, जब वो चलता है तो पहले तो एक टेढ़ा हो जाएगा, फिर वो आगे चलते चलते अपने आप 3 कदम इधर जाता है, फिर 3 कदम इधर आता है, फिर वो उसकी स्थिति आप देखिए, कभी आपको ऐसा विचित्र लगेगा। हमने तो रोड पर देखे हैं लोगों को, आप लोग तो गूगल और यूट्यूब पे देखते होंगे। वो साइकिल में चढ़ना चाहता है लेकिन उसका दिमाग काम नहीं कर रहा। वो उठना चाहता है, उठता है फिर गिर जाता है, इस तरफ इस तरफ इस तरफ इस तरफ। मड़िया जी में था, जबलपुर में मड़िया जी है, उसके पीछे देवताल है। उसके रास्ते पे जंगल जाते थे तो वहीं पर शराबी लोग शराब पी करके धुत पड़े रहते थे। वहां पर धुत पड़े हुए शराबियों को जब मैंने देखा, अब वो उठने की कोशिश कर रहा है, उठ नहीं पा रहा। उस वक्त मुझे ये सूत्र याद नहीं था, तो मैं सोचता था क्या जीवन है। इनको देखो तो जब ये देखो तब के तब जो है ये ऐसे ही पड़े रहते हैं। बाद में मैंने देखा जो लोग ऐसा करते हैं उनको परलोक पर विश्वास नहीं है। जय जिनेंद्र। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।